الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں اور عزیز دینی بھائی، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرمایا۔ جب آپ کی عمر مبارک 40 برس کی ہو گئی تو آپ کے سر کے اوپر نبوت کا تاج رکھا گیا۔ ہر نبی کو نبوت تقریباً 40 برس ہی کی عمر میں ملی۔ اور جب نبوت کا تاج آپ کے سر پر رکھا گیا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے احکامات آپ پر نازل کرنا شروع کیے۔ چنانچہ سب سے پہلی آیتیں سورہ اقرا کی نازل ہوئی اور 23 سال کے عرصے میں قرآن پاک مکمل کیا گیا۔ وہ قرآن پاک جس کو ہم اور آپ پڑھتے ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ نے 23 سال میں نازل کیا ہے۔ تھوڑا تھوڑا کر کے یہ قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترتا رہا۔ اور دین کی تکمیل آپ پر کی گئی۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اس میں آپ کو خوشخبری سنائی گئی دین کے تکمیل کی، اور اس دین سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رضا کا اظہار کیا۔ اب قیامت تک کوئی نیا دین نہیں آئے گا، اللہ نے اس دین کو مکمل کیا اور قیامت تک آنے والے انسانوں کی فلاح اور بہبود کے لیے دین اسلام کو واحد راستہ قرار دیا۔ دین کی تکمیل ہوئی اور پھر اس تکمیل کے ساتھ ساتھ اللہ نے اس دین کی حفاظت کا وعدہ بھی کیا ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ ہم نے قرآن کو اتارا ہے اور اس قرآن کی حفاظت ہم کریں گے، یہ اللہ کا وعدہ ہے، یہ اللہ کا اعلان ہے۔ دین کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے۔ اس کی حفاظت کی شکلیں، اس کی حفاظت کے اسباب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں پیدا کیے۔ اس سے پہلے قوموں کو بھی دین ملا، مذہب ملا، شریعت ملی، لیکن اس میں رد و بدل کیا گیا، اس میں تحریف کی گئی۔ اس لیے
इसलिए वो दीन अपनी सही शक्ल सूरत में बाकी नहीं रहा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, दीन इस्लाम एक ऐसा दीन है कि ये दीन जिस तरह जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था, आज भी दीन उसी तरह कायम और दायम है। उसमें किसी किस्म का रद्दो बदल और उसमें किसी किस्म की तहरीर आपको नहीं मिली। रद्दो बदल करने वालों ने रद्दो बदल किया, तहरीफ करने वालों ने तहरीफ करना चाहा, लेकिन हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने ले रखा है। इसलिए अल्लाह ने हर जमाने में हर दौर में ऐसी जमातें और ऐसे अशख़ास अल्लाह ने पैदा किए जिन्होंने दूध का दूध और पानी का पानी करके रख दिया, और अपनी भरपूर कोशिशों के साथ इस दीन को तहरीफ और तब्दील से और इफरात और तफरीत से महफूज रखने के लिए अपनी जान और माल की, अपनी इज्जतों और सलाहियतों की उन्होंने कुर्बानियां दी। बुजुर्गो, दीन इस्लाम की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने लिया है। हम कहते हैं कि वो कुरान पाक जो अल्लाह के नबी जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा, तो जिस तरह आप पर उतरा, आज 1443-44 साल हो चुके हैं, कोई कह नहीं सकता कि इस कुरान में किसी किस्म की कोई तहरीफ पाई जाती, इसका देर दबर भी अलग हुआ हो या उसके अंदर कोई कमी बेशी की गई हो, आपको नहीं मिले। वो दीन जिस दीन का ताल्लुक इंसान के साथ मां की गोद से लेकर कब्र की गोद तक है, इस दीन की हिफाजत के असबाब अल्लाह ने क्या इख्तियार किए, दुनिया दारुल असबाब है। यहां असबाब इख्तियार किए जाते हैं, दुनिया दारुल असबाब है, अल्लाह की जात मुसब्बिबुल असबाब है, असबाब वही पैदा करती है। तो एक तरफ कुरान है, एक तरफ अहादीस मुबारका है, कुरान और अहादीस की हिफाजत का निजाम और असबाब अल्लाह ने मुस्तकिल चलाए हैं, तो इसकी हिफाजत के इंतजाम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों ही में से लोगों का इंतखाब किया है, जिनको हम कहते हैं उलमा, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, फुकहा, ये जमातें अल्लाह ने इनको खड़ा किया और अल्लाह ने अपनी दीन की हिफाजत का इंतजाम इन्हीं लोगों से लिया है, जिनको हम उलमा, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन कहते हैं। हर दौर में, हर जमाने में अल्लाह ने ऐसी जमातें कायम की और अल्लाह ने ऐसी जमातें खड़ी की जिन जमातों ने मेहनतें कर करके, जान पिशानियां कर करके और बड़ी बड़ी कुर्बानियां देकर
اس دین مدین کی حفاظت کی ہے. تاریخ ان اوراق سے بھری پڑی ہوئی, ان واقعات سے بھری پڑی ہوئی. کسی ایک زمانے کا نہیں, کسی ایک دور کا نہیں, اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آج تک اور قیامت تک کے سلسلہ چلتا رہے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو آپ نے مسجد نبوی کی بنیاد رکھی مدینے میں. اس سے پہلے مسجد قبا تعمیر ہوئی, اس کے بعد مسجد نبوی تعمیر ہوئی. اس مسجد نبوی کے ساتھ ہی اللہ کے نبی کا حجرہ شریفہ بھی تھا جو آج بھی ہے, جس کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجرہ کہا جاتا ہے. حجرے کا مطلب ہے مکان, کمرہ. وہیں حج کو جانے والے دیکھتے ہیں کہ جہاں مسجد نبوی ہے اسی کے ساتھ حضرت عائشہ کا حجرہ بھی ہے, اور حضرت عائشہ کے حجرے کے پاس ایک صفہ بنا ہوا ہے. صفہ کے معنی ہوتے ہیں چبوترے کے. حجرہ بھی موجود ہے, صفہ بھی موجود ہے, مسجد نبوی بھی موجود ہے, آج بھی موجود ہے. تینوں چیزیں موجود ہیں. حضرت عائشہ کے حجرے میں اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابوبکر, حضرت عمر رضی اللہ عنہما آرام فرما رہے ہیں. اسی کے پاس صفہ ہے. یہ صفہ کیا ہے؟ آج جو ہمیں مدارس نظر آتے ہیں, مکاتب نظر آتے ہیں, بڑی بڑی خانقاہیں نظر آتی ہیں, سب کا ایک سلسلہ ہے, سب کی ایک کڑی ہے, سارے مدارس, سارے مکاتب, ان کا سلسلہ جا کر ملتا ہے صفہ سے. اس صفے پر رہنے والوں کو اصحاب الصفہ کہا جاتا ہے, جن کی تعداد کم و بیش ہوا کرتی تھی 70, 72, 75, 80 جو بھی ہو. یہ کون لوگ تھے؟ یہ اسلام کے مہمان شمار ہوتے تھے. ان کا کام کیا تھا؟ اللہ کے نبی کی باتوں کو سننا, اس کو محفوظ کرنا اور دوسروں تک کے پہنچانا. گویا ایک مدرسہ تھا. صفہ کیا تھا؟ یہ ایک مدرسہ تھا. جہاں صحابہ تعلیم حاصل کیا کرتے. اس لیے حج کو جانے والے برکت حاصل کرنے کے لیے اس صفحے پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تاکہ ایک نسبت ہمیں بھی حاصل ہو جائے. تو اس صفحے سے جو دین چلا اور جو قرآن و حدیث کا علم چلا, وہ سلسلہ اللہ نے چلایا ہے اور اللہ قیامت تک چلائے. کہ قرآن و حدیث کی صحیح طریقے سے حفاظت اور اس کی اشاعت, اس کو پھیلانا, یہ ایک سلسلہ چلا قرآن و حدیث کی حفاظت کا, دین کی حفاظت کا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چلایا ہے.
हमारे अपने जमाने के मदारिस और मकातिब ये उसी के सिलसिले की एक कड़ी है। आज मदारिस में मकातिब में सैकड़ों बच्चे उलमा और हुफाज बन रहे हैं। अभी हम लोगों का सफर हुआ, अक्कल गुआ गए, अल्लाह हजरत मौलाना गुलाम अहमद वस्तानवी साहब को बेहतरीन सेहत और आफियत और तंदुरुस्ती अता फरमाए और उनका साया उम्मत के सरों पर तादेर कायम और दायम रखे। इस मदरसे के हमारे अपने इलाके पर बड़े एहसानात हैं, बड़े एहसानात कि हजारों उलमा और हजारों हुफाज अल्लाह ने वहां से पैदा किए जो हमारे अपने इलाकों में काम कर रहे हैं। जाना हुआ मदरसे में कई साल के बाद, इस साल उलमा बनने वाले 260 तलबा हैं जो फारिग होंगे, 260। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मौका दिया, दारुल हदीस में उनसे बात भी हुई, उनकी तश्कील भी हुई। इससे कि फारिग हो रहे हैं तो तश्कील की गई साल की, चार महीने की चिल्ले की। ये मदारिस, इसको इस्लाम के किले कहा जाता है। जो हमारे लिए बेइंतहा जरूरी है, इसकी अहमियत अपनी जगह, यही वो मदारिस हैं जिन्होंने तबलीग को मौला इलियास जैसा शख्स दिया। यही वो मदारिस है जिसने मौला इलियास जैसा और मौला यूसुफ जैसा और मौला इनामुल हसन जैसे शख्सियतें दी है। ये मदारिस से फारिग है। मदारिस की अहमियत हमारे दिलों से कम नहीं होना चाहिए। एक बात चल रही है कि भाई मदारिस में तो जो लोग पढ़ते हैं फारिग होते हैं, ये तो ज़कात के माल पर पलते और बढ़ते हैं, और ज़कात तो मैल है। क्या है ज़कात? क्या है ज़कात? मैल है, बेशक ज़कात मैल है, लेकिन ये मैल किसके लिए है? का ज़कात मैल उसके लिए है जो ज़कात अदा कर रहा है, अगर वो उस ज़कात को इस्तेमाल करता है तो मैल खाता है, लेकिन जब ये ज़कात हकदार तक के पहुंच जाती है तो उसका मैलापन खत्म हो जाता है, उसका मैलापन खत्म हो जाता है, अब वो मैल नहीं रहता, अब वो पाक और साफ हो जाता है। अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बांदी के पास गए, का कुछ खाने के लिए है? तो कहा अल्लाह के नबी गोश्त है, गोश्त, लेकिन ये सदका है। ये मेरे लिए क्या है? सदका है। अल्लाह के नबी ने एक जुमला फरमाया, लके सदकतुन वलना हदीयतुन, तेरे लिए सदका है, हमारे लिए जो होगा वो हदिया होगा। तेरे लिए सदका है, हमारे लिए क्या है? हदिया है। बुजुर्गों, हमारे अपने मुल्क में ही नहीं, पड़ोस में बांग्लादेश में लाखों मदारिस चल रहे हैं, और ये मदारिस ये दीन के किले, ये मदारिस वो है जहां से दीन की हिफाजत की शक्लें अल्लाह पैदा करते हैं, कुरान की हिफाजत की शक्लें अल्लाह पैदा करते हैं, सैकड़ों हाफिज पैदा हो रहे। अगर आज दुनिया की बातिल ताकतें ये चाहे कि जितने जाहिरी कुरान छपे हुए हैं इन सबको जला दो,
एक भी कुरान दुनिया में ना रहे तो क्या दुनिया से कुरान खत्म हो जाएगा? दुनिया से कुरान खत्म हो जाएगा? सैकड़ों हजारों ऐसे लोग मिल जाएंगे, बच्चे मिल जाएंगे 12-12, 13-13 साल के, जो इस कुरान के सूरह फातिहा की बिस्मिल्लाह से लेकर सूरह नास के सीन तक बिल्कुल उसी तरह महफूज करवा दे, लिखवा दे जैसा लोहे महफूज में महफूज। ये इंतजाम है अल्लाह के तरफ से। इसके तरफ से इंतजाम है या अल्लाह की तरफ से इंतजाम है? उस इंतजाम में हमारा हिस्सा लग जाए। इसलिए मदारिस का ताउन, मकातिब का ताउन, ये हमारी जिम्मेदारी है। जिस दीन की हिफाजत के लिए अल्लाह ने जिन अफराद को तैयार किया है और जहां से अफराद तैयार हो रहे हैं, उस दीन की हिफाजत में हमारा हिस्सा लगे। इसलिए उम्मत अपने मेहनत की कमाई इन मदारिस में लगा रही। और बुजुर्गो, हम आप सब जानते हैं हिंदुस्तान गरीब मुल्क है। हिंदुस्तान गरीब मुल्क है, लेकिन मदारिस का सालाना करोड़ों अरबों खरबों रुपए का खर्च कौन कर रहा है? ये सिर्फ ये गरीब उम्मत अल्लाह के नबी की लाडली उम्मत अपनी मेहनत की कमाई का पैसा इन मदारिस में, इन मकातिब में, इन मसाजिद में इसलिए खर्च कर रही है, ये जानती है ये दीन की हिफाजत के किले हैं। इसलिए अपना जान और माल लगा रही। इसलिए हमारे दिलों में इन मदारिस की मोहब्बत है, इन खानकाहों की मोहब्बत है, इन मकातिब की मोहब्बत है, इन मसाजिद की मोहब्बत। दुनिया लाख कोशिश करे, हमारे दिल में मदारिस की, मकातिब की, मसाजिद की मोहब्बत कम नहीं होना चाहिए। इस्लाम के किले, ये कुरान और हदीस की हिफाजत के असबाब की शक्लें हैं। अल्लाह ने कहा रिस्क कौन देगा? रिस्क अल्लाह देते। अंतुम तज़रऊन वम नहनु ज़ारिऊन, खेती तुम उगाते हैं कि हम उगाते हैं? खेती अल्लाह उगाते हैं, रिस्क अल्लाह देते हैं, गल्ला अल्लाह पैदा करते हैं। लेकिन उस गल्ले को पैदा करने के जो अल्लाह ने असबाब इख्तियार किए हैं, वो काश्तकारों की शक्ल में इख्तियार किए। काश्तकार जमीन में मेहनत करता है, अपनी मेहनत की हद कर देता है। जब ये असबाब इख्तियार किए जाते हैं तो फिर अल्लाह तबारक व तआला गल्ले का इंतजाम करते हैं। उस काश्तकार को इतना गल्ला नहीं देते जिससे सिर्फ उसके बाल बच्चों का पेट भरे, बल्कि इतना देते हैं कि वो गल्ले को मार्केट में लाता है, यहां बेचता है और बेचकर सैकड़ों लोगों की जरूरतें उससे पूरी होती है। हालांकि हमारा सबका यकीन है, अकीदा है, रिस्क देने वाली जात सिर्फ और सिर्फ अकेली अल्लाह है। लेकिन उस रिस्क देने के असबाब है दुनिया में कि काश्तकार खेती करता है, जमीन जोतता है, हल चलाता है। जब ये असबाब इख्तियार किए जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला इस जमीन से गल्ले को निकालते हैं जिससे सारे इंसानों की रिजा की जरूरतें पूरी होती है। बुजुर्गों, इसी तरह हमारे मदारिस, इसी तरह हमारे मकातिब, इसी तरह हमारी खानकाहें, ये दीन इस्लाम की हिफाजत के किले हैं। जब लोग इस दीन के ऊपर मेहनत करते,
अपनी जिंदगी इस पर लगाते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला वो दीन जिस दीन को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए वो दीन इनकी भी जिंदगियों में आता है और फिर के जरिए से दूसरों की जिंदगियों में भी दीन की आने की शक्लें और असबाब पैदा होते। इसलिए बुजुर्गों मदारिस से मकातिब से मसाजिद से खानकाहों से हमें दिली मोहब्बत होना चाहिए। ये वो जगह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन जगहों का इंतखाब किया है और असबाब की शक्ल में अपने दीन मतीन की हिफाजत के लिए अल्लाह तआला ने इनको कबूल किया है। अल्लाह मुझे और आपको इन कई सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावा अल्हम्दुलिल्लाह।